नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मीज में। मैं रौनक चौधरी। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अडुल्सा कफ सिरप के बारे में। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ये है हमारे पास में डाबर हनी टच अडुल्सा कफ सिरप, जो कि है डाबर कंपनी का, जो है हमारे पास में 100 ml और इसकी MRP है 90 रुपीज़। तो इसकी खास बात यह है कि हम इसको सूखी खांसी में भी दे सकते हैं और गीली खांसी में भी। अगर आप एलोपैथिक में कफ सिरप देखेंगे तो सूखी के अलग आता है, गीली खांसी के लिए अलग आता है, पर इसमें हमारा दोनों का काम हो जाता है। तो ये एक तो आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है और इसको लेने के बाद में आपको नींद नहीं आएगी, मतलब आपको ड्राउजीनेस फील नहीं होगा। और इसके अंदर अगर हम देखें कि मेन कंटेंट क्या है, तो इसके अंदर लिखा है अडुल्सा, जो इसका नाम ही है। तो अडुल्सा को हम बोलते हैं मालाबार नट, जिसके अगर मैं आपको फ़ायदे बताऊं तो जो चेस्ट कंजेशन होता है उसको कम करता है, और जो हमारे ब्रीथिंग ट्यूब्स होते हैं जिसको हम ब्रोंकाई बोलते हैं उसको खोलता है। जो अपर एयरवे का जो इन्फेक्शन होता है उसको कम करता है। कॉमन कोल्ड की समस्या, खांसी हो गया, अस्थमा हो गया, ट्यूबरकुलोसिस, इन सब में भी ये बहुत मदद करता है। और अब इस सिरप में लिखा है कि इसके 5 फ़ायदे हैं। तो इसमें दवाइयाँ लिखी है जो इसके अंदर डली है और उसके फ़ायदे। तो अब हम उसको देख लेते हैं। तो पहला है अडुल्सा, शुंठी और बहेदा, तो जिसका काम है बलगम को ठीक करना, मतलब बलगम को शरीर से निकालना। अगला है कंटाकारी और पिपली, जिसका काम है खांसी को कम करना या कफ को कम करना। इसके बाद में मुलेठी और कंटाकरी, जिसका काम है गले की खराश, या जिसको बोलते हैं सोर थ्रोट या थ्रोट इरिटेशन, ये उसके लिए बहुत अच्छा काम करता है। जिसके बाद में है तुलसी हल्दी, जो कि कोल्ड की समस्या है, जो सर्दी जुकाम होता है उसको ठीक करता है। अगला है पिपली और बहेदी, जो कि जो छाती की जकड़न होती है, चेस्ट कंजेशन हम जिसको बोलते हैं, ये उसमें बहुत मदद करता है। अगर इसके डोसेज की बात करें तो जो बच्चे होते हैं उनको ये 5-5 ml दिन में 3 से 4 बार आप दे सकते हैं। और अगर अडल्ट जिसको जो बड़े होते हैं उनको आप 10-10 ml दिन में 3 से 4 बार दे सकते हैं। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम देखने को मिलेंगे, या मान लो कि नहीं के बराबर हमको देखने को मिलेंगे। तो ये सिरप आयुर्वेदिक सिरप में बहुत ही अच्छा सिरप है, इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, पर जब भी आप इस्तेमाल करें एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछें। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।